अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकल। आखिर तक वीडियो देखें, ठीक है ना? बहुत ही मजा आने वाला है इस वीडियो में, क्योंकि आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ सुप्रा की एग्जॉस्ट की फ्लेम्स और उसके साउंड, जो कि आपके कानों को फाड़ने वाली है। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। जो नए हैं जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके अब्दुल्ला अरियान व्लॉग्स गैंग को ज्वाइन कर लो। तो शुरू करते हैं आज की अपनी रिएक्शन वीडियो। तब क्या देखना पड़ रहा है? वेट फॉर सुप्रा, इट्स सुप्रा। ठीक ही तो आम गाड़ी है। ओ भाई, सुप्रा देख, ओ आम गाड़ी में ग्रेस थी, सुप्रा एकदम से शूटर की तरह निकली है। तो दूसरी वीडियो हमारे पास जी, वो इतने लोग जमा हुए हैं भाई। ओए हो मैं जा रहा हूँ दोस्तों सुप्रा लेने। मैं आता हूँ, अच्छा सुप्रा लेके आता हूँ। हाँ जी भाई, एक सुप्रा लेनी है यार, सुप्रा मिल जाएगी? और निकलो ए सुप्रा चूसे हम, निकल इधर से। भाई मारे तो मत यार। है तेरी सुप्रा लेने वाली। वही भाई ने तो इतना जोर का मारा यार, कहते हैं आपकी औकात नहीं है सुप्रा लेने की, ठीक है ना? तो दूसरी जो है ना वीडियो देखते हैं। सुप्रा एयरलाइंस। यार ये सच था, ये सच था। आप खुद बताइए कमेंट में, ये सच था या झूठ था? मैं आपको फिर वीडियो प्ले करके दिखाता हूँ। देखिए, उड़ गई भाई, उड़ गई। इम्पॉसिबल, इम्पॉसिबल। कैसे उड़ गई भाई? क्या पता सच हो, क्योंकि सुप्रा सुप्रा है, उसकी पावर है। तो ये है जी हमारे पास ब्लू सुप्रा। ओए होए भाई, साउंड है। चेक किया फिर, टक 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 टक। उसके बाद है हमारे पास जी स्कैरी सुप्रा, डराने वाली सुप्रा। ये तो लंगी है भाई पूरी। ओ भाई साहब, विल्ली चुप गई, विल्ली। अच्छा जी, ब्लैक सुप्रा। मजा आ गया भाई। Here's why I love Toyota Supra. पागल है इस गाड़ी के पीछे। लेवल है, सुप्रा इज सुप्रा। एक 47 थी। बैठ गया गाड़ी में। चेक किए? ओ भाई साहब, लेवल। यार फिट है इसके स्पॉइलर।
लेवल है भाई, जहाज है पूरा जहाज। मैं इसको गाड़ी के नाम से नहीं पुकारूंगा, मैं इसको जहाज के नाम से पुकारूंगा भाई। इसमें जहाज वाला इंजन लगा हुआ है। अच्छा जी, AK-47 थी, ब्लैक सुपरा लेवल बेस्ट, दिल पे लगती है। ये क्या हुआ है? फिर से देखते हैं, फिर से इतना बड़ा धमाका। धमाका देखिए एकदम, मतलब कि अगर ये सोचे हम मोबाइल में सुन रहे हैं, अगर ये हम रियल में सुनेंगे हमारे तो कान गए। लेवल है भाई, लेवल है। यकीन है ना, मेरी भी ये पर्सनली आपसे अगर कहूँ ना, मेरी भी ये ड्रीम कार है। इंशाल्लाह आप लोग अगर सपोर्ट करते रहे इस तरह, तो इंशाल्लाह क्या पता अल्लाह हमें भी दे दे इस तरह की सुपरा। इसका डायलॉग एक बार बोलना चाहिए यार, डायलॉग एक बार बोलना चाहिए। ये बॉयज गेट द सुपरा। सही बोला है, पता नहीं सही बोला है नहीं बोला, लेकिन खैर वीडियो यही थी हमारी सुपरा की। इंशाल्लाह अगर आप लोग सपोर्ट करते रहे इसी तरह, चाहने वाले भाई जो है ना हमें सपोर्ट करते रहे, प्यार करने वाले, तो इंशाल्लाह हमारा भी दिन आएगा। और यही से जो है ना रिएक्शन वीडियो की एंड करूँ इंशाल्लाह। अगले यार व्लॉग 2-3 दिन से नहीं बना रहा, ये आपको मैंने बताना था, क्योंकि आगे जो है ना 2-3 दिन मैं रिएक्शन वीडियोस क्या पता बनाऊँ, क्योंकि आपके भाई के घर में मसले चल रहे हैं, फुल मसले चल रहे हैं आपके भाई के। लेकिन बिल्कुल टेंशन नहीं लेने का, क्योंकि अभी आएंगी 2-3 दिन रिएक्शन वीडियो, इससे भी आप इंटरटेन हो रहे हैं। प्यारी प्यारी वीडियोस आगे आप लेके आऊँगा रिएक्शन में, और उसके बाद भी व्लॉग शुरू करेंगे। थोड़े घर के हालात सेट हो जाए, अभी रात के टाइम भी मुझे मिलता है रिएक्शन वीडियो बनाने का, उसके अलावा बिल्कुल मैं फ्री नहीं होता हूँ व्लॉग बनाने के लिए, क्योंकि घर में कुछ मसले चल रहे हैं, तो उसको ज़रा जो है ना एडजस्ट करना। अभी थोड़े दिन रिएक्शन वीडियो देखो यार, एंजॉय करो फुल। तो करते हैं यही से अपने रिएक्शन वीडियो का था एंड। इंशाल्लाह अगले जो है ना वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए अपने भाई को दुआओं में रखे याद, अपना रखे ढेर सारा ख्याल। अल्लाह हाफिज। Everything I need, got inside a trend, gonna get my Aladdin. छोड़े underground, no मिलाया mainstream, सबसे बड़ा sound मेरी सबसे बड़ी team.